है नजला जुकाम। प्रश्न उठता है कि नजला जुकाम है क्या? नाक के द्वारा कफ निकलने को की प्रक्रिया को ही नजला जुकाम कहते हैं। हमारी प्रकृति में 5 तत्व विद्यमान होते हैं: धूप, मिट्टी, हवा, पानी और आकाश। और इन्हीं 5 तत्वों से हमारा शरीर बना हुआ है। हमारे शरीर में वेस्ट मटेरियल लगातार और दिन रात बनता रहता है। भगवान ने इस वेस्ट मटेरियल को शरीर से बाहर निकालने के लिए 4 रास्ते बनाए हैं: मल, मूत्र, पसीने द्वारा और श्वास द्वारा, जिससे हमारा शरीर साफ सुथरा और स्वस्थ बना रहे। लेकिन हमारी भोजन संबंधी गलत आदतों के कारण जब हमारे शरीर में यह गंदगी बढ़ती चली जाती है, जो इन 4 रास्तों के द्वारा भी बाहर नहीं निकल पाती, या ये 4 रास्ते उस गंदगी को बाहर निकालने की हालात में नहीं होते, तब शरीर 5वां रास्ता चुनकर शरीर की गंदगी को बाहर निकाल फेंकता है और शरीर को साफ सुथरा बना देता है। अब ये 5वां रास्ता कौन सा हुआ? 5वें रास्ते में कोई भी तीव्र रोग हो सकता है: खांसी, जुकाम, बुखार, फोड़े, फुंसी, जिससे हमारे शरीर की गंदगी बाहर निकल जाती है और शरीर स्वस्थ बन जाता है। परंतु हम तो इस 5वें रास्ते को ही रोग मान लेते हैं। यह रोग ना होकर हमारा मित्र है, जो हमें चेतावनी देता है कि हमारे शरीर में गंदगी बढ़ रही है और शरीर को सफाई की जरूरत है। नजला जुकाम भी एक इसी तरह का रोग है। यहाँ पर गले और नाक ने शरीर में कफ रूपी जमा गंदगी को बाहर निकालने की जिम्मेदारी उठा ली है। नजला जुकाम के क्या कारण हो सकते हैं? इसमें आनुवंशिक, एलर्जी, धूल मिट्टी, मानसिक कारण और कब्ज। लेकिन इसका वास्तविक कारण तो हमारे भोजन में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का अत्यधिक मात्रा में होना है। अब इसके लक्षण क्या हुए? जिस रोगी को नजला जुकाम होता है, उसका सर भारी, नींद कम आना, मुंह का लाल होना, उसको ऑक्सीजन की कमी महसूस होना, लेटने बैठने में दिक्कत महसूस होना होता है। नजला जुकाम का उपचार करने के लिए रोगी को अपने भोजन में सुधार की आवश्यकता है। सबसे पहले रोगी को 2 या 3 दिन रसाहार पर रहना चाहिए। रसाहार में रोगी को फल के रस को हल्के गर्म पानी के साथ मिलाकर दिन में 4 बार लेना है, या इससे अधिक भी ले सकते हैं, लेकिन इसके अलावा रोगी और कुछ भी ना ले। उसके बाद 3 दिन का फलाहार। फलाहार में कोई भी मौसम के फल जैसे सेब, नींबू, अनानास, चकोतरा इत्यादि दिन में 4 बार ले सकते हैं। धीरे धीरे रोगी को संतुलित आहार पर आ जाना चाहिए। हमारा भोजन 2 प्रकार का होता है: कफ कारक और कफ निवारक। कफ कारक भोजन, इसमें तला भुना, मैदे से बनी चीजें, दूध और दूध से बने हुए पदार्थ शामिल हो जाते हैं। कफ कारक भोजन में जो हमारे शरीर में कफ पैदा करता है या हमारे खून की अम्लता को बढ़ाता है। कफ निवारक भोजन में फल, सब्जियां और चोकर समेत आटे की रोटी शामिल होती है। कफ निवारक भोजन से हमारे शरीर में कफ की मात्रा कम हो जाती है या बिल्कुल खत्म हो जाती है। भोजन में सुधार के साथ साथ रोगी को प्राकृतिक उपचार लेना भी जरूरी है। इसमें रसाहार और फलाहार के दौरान रोगी को नियमित रूप से गर्म पानी का, गुनगुने पानी का एनिमा लेते रहना चाहिए। पेट को साफ करने का कार्य किसी जुलाब या दवाई से ना होकर एनिमा के जरिए होना चाहिए। नंबर 2, ऊनी सूती पट्टी। ऊनी सूती पट्टी रोगी को दिन में 2 बार बांधनी चाहिए। ऊनी सूती पट्टी छाती से कफ को बाहर निकाल फेंकती है। नंबर 3, धूप में टहलना और ताजी हवा में सांस लेना, प्राणायाम, सूर्य नमस्कार नियमित रूप से करने चाहिए और रोगी को
तला भुना, मैदे से बनी चीजें, दूध और दूध से बने पदार्थों से दूर रहना चाहिए। अगर आप अपने रोग से परेशान हो गए हैं और अपनी काया को निरोगी रखना चाहते हैं तो प्राकृतिक चिकित्सा का फायदा उठाइए और संपर्क करें 1044 सेक्टर 15 सोनीपत हरियाणा, केवल महिलाओं के लिए।